इस जिमन में मैं आपको बताऊँ एक तरीका इलाज जो सोरा और साइकोसिस दोनों का पे असर रखता है वो है सिल के मादे की दवा बेसिलिनम लंग्स का बेहतरीन टॉनिक है और नजराती बीमारियों से शफा देने में भी ये बहुत अच्छा किरदार दिखाती है तभी मैंने जो फार्मूला वबाई नजरों से बचाने के लिए बनाया जिसका ऐलान भी किया था उसमें बेसिलिनम और इन्फ्लूनम 200 ताकत में मिलाकर चंद तीन चार दिन रोजाना एक दफा दें तो एक महीना दो महीने या बाद दफा छह महीने तक भी उस मौसम के नज़र असर नहीं दिखाते मगर हो तो बहुत कम होते हैं ज्यादा तकलीफ नहीं देते लेकिन अगर हो जाए तो फिर नेटरम म्योर आमतौर पर मुफीद रहती है ये अमूमी इस्तेमाल की खातिर चूंकि मेरे पास वक्त नहीं मिलता वरना आप गौर से अगर आराम से देखें तो हो सकता है एलियम सीपा दें उसको या यूफ्रेजिया दे, दे दें या नजे की और बहुत सी दवाएं हैं उनमें से कोई भी इस्तेमाल हो सकती है मगर रोजमर्रा की सहूलत की खातिर मैं आपको समझा रहा हूँ इसलिए बेसिलिनम के मुतल एक ऐसी बात बताने लगा हूँ जो कैंट ने लिखी हुई है और डॉक्टर कैंट मेरे मुताले में जितने डॉक्टर आए उनमें सबसे ज़्यादा काबिल एतमाद है क्योंकि जब यह समझाता है कि ये दवा यूँ इस्तेमाल करें तो ये फ़ायदा होगा तो वो होता है और जब दूसरे डॉक्टर कहते हैं हमने ये देखा और यूँ बीमारी दूर हो गई तो आप करके देखें कुछ भी नहीं होता तो या उनको समझाना नहीं आता या वो बहुत खुशफहम हैं एक दो दफ़ा देखा हो गया और उन्हें कहा कि बस हो जाएगा लेकिन कैंट में ये खूबी है कि वो जिंदगी भर के तजुर्बे का निचोड़ जब देखता है कि ये बात क्यों होती है तो होती है फिर और बाद दफ़ा नहीं भी होती खुद भी लिखता है लेकिन इतनी दफ़ा होगी कि आप ये यकीन कर लेंगे कि ये डॉक्टर सच्चा था असल बात बेसिलिनम की मैं कर रहा था बेसिलीनम में ये खूबी पाई जाती है कि अगर इसे 200 ताकत में कुछ वक्फे के बाद दो दोहराया जाए एक खुराक आज दे दी एक बस हफ्ते के बाद दे दी उसके बाद फिर हजार ताकत में दोहराया जाए फिर दस हजार में फिर पचास हजार में फिर एक लाख में और ये अमल एक साल से दो साल के अंदर मुकम्मल किया जाए तो ऐसे शख्स को फिर कभी सील नहीं होती और डॉक्टर केंट ने बड़ी तहदी से लिखा है कि ऐसे लोग जिनके अंदर यह दफा पैदा हो जाए एक दफा वो बेशक सिल के बीमारों के पास बैठे उनका खाएं उनके साथ सांस के साथ सांस में ला के लें उनको कोई नुकसान नहीं होगा और चूंकि उसकी बाकी जगहों में मैंने देखा था कि वो ठीक कहता है इसलिए ऐसा तजर्बा तो नहीं हुआ कि किसी को दवा खिला के सिल के मरीज़ के साथ उसको मुबतला कर दिया जाए मगर मुझे उम्मीद है कि ये उसकी बात ये भी सच्ची होगी लेकिन नजरियाती बीमारियों में वैसे ही ये मुफीद है और आपको तजर्बा करना चाहिए दमे के मरीजों पर भी मगर इस किस्म के तजर्बे सेहत की हालत में हुआ करते हैं बीमारी के दौरान नहीं बीमारी के दौरान बाज़ा ज़्यादा सख्त तकलीफ हो जाती है इससे प्रोफिलेक्टिक के तौर पर यह तजर्बे बेहतरीन हैं जिसम से गहरे मादों को उखाड़ फेंकने के लिए ये तजर्बे बहुत मुफीद हैं मगर एक्यूट बीमारी के वक्त जबकि हार मर्ज वाक़ हुई हो उस वक्त अगर आप ये तजर्बे किए जाएँ गहरी दवाइयों के तो बात शरीर नुकसान भी पहुँचा देते हैं इसलिए आम तसली से दें दो खुराकें दो सौ ताकत में बेसिलिनम की फिर दो हजार में फिर दो दस हज़ार में फिर दो पचास और फिर लाख और केस क्लोज इसके नतीजे में उम्मीद है कि अमूमन नजरियाती बीमारियों में फ़ायदा होगा और दमे पर भी इसका नेक असर होगा